बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़ मान में रखें। आज मैं आपके लिए एक ड्रेस लेकर आई हूँ जो कि जोहरा ब्रांड का है और पैरेट ग्रीन कलर में। ये देखें जी, ये इसका पोस्टर। आप इसमें पूरी कंप्लीट जो सूट की लुक है वो आप उसकी देख सकते हैं। बैम्बर शिफॉन का दुपट्टा है इसके साथ, 2.5 या 3.25 मीटर की या गज़ की कटिंग में है ये, और इंतहाई खूबसूरत चौड़ाई और काफ़ी ज़्यादा लंबाई के साथ। स्टफ़ बहुत अमेजिंग है, बहुत कमाल है। ये देख सकते हैं आप डिजिटल प्रिंट में। ये बैम्बर शिफॉन दुपट्टा इसका। अब आ जाते हैं इसकी शर्ट की तरफ। तो ये है इसकी प्रिंटेड शर्ट। ये शर्ट का फ्रंट है एम्ब्रॉयडरी के साथ। ये देखें, इसका गला एम्ब्रॉयडर्ड है, जैसा कि आप पोस्टर पे भी देख सकते हैं। पोस्टर दिखाया है मैंने आपको पहले। पोस्टर में आप इसका एम्ब्रॉयडर्ड गला देख सकते हैं। और ये इसका फ्रंट दामन प्रिंट, और ये इसकी बैक साइड प्रिंटेड। और जहाँ नीचे ये वाइट कलर का आपको निशान नज़र आ रहा है, इसके नीचे जो है वो इसकी स्लीव्स हैं। नीचे इसकी स्लीव्स। एक बार फिर देख लें आप। ये देखेंगे इसका फ्रंट, बैक, स्लीव्स। बाजू। और ये है जी इसका ट्राउज़र, प्लेन ट्राउज़र। ये भी तकरीबन 2.5 मीटर से ज़्यादा की कटिंग में इसका ट्राउज़र है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब।